मेरे करोड़वें दिल च भी होवे कोई दुनियावी मकासद, कोई इकतदार दी भुख या किसी का इशारा, तो मैं मस्जिद च बह के ये मेरा पूरी दुनिया ते ऐलान है। मेरे दिल च भी कभी कोई गुजरी होवे ना भाई, ऐस नामूस रिसालत खत्म नबुव्वत नूं आड़ बना के ते अपनी शख्सियत या अपने किसी अजीज दी या कोई दुनियावी मकासद या किसी दे इशारे किनाए, तो या अल्लाह इस वेले मैनू जमीन विच वाड़ दे। बस मैं दुआ मंग रहा, बिल्कुल पक्की तुहाडे सामने भी।